कोई नहीं होगा जिसे कटोरी चाट नहीं पसंद, और इस रेसिपी के साथ आप उसे एकदम परफेक्टली बना पाओगे। सबसे पहले कटोरी बना लेंगे, जिसके लिए मैदा में ऐड करेंगे अजवाइन, नमक एंड घी और अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक ऐसे बदने ना लग जाए। पानी ऐड करके मीडियम सॉफ्ट डो लगा लेंगे। उसके बाद एकदम पतला इसे रोल आउट कर लेंगे और फोर्क से प्रिक कर लेंगे। उसके बाद कोई भी कटोरी में इसे अच्छे से स्टिक कर लेंगे कुछ इस तरीके से, और मीडियम हॉट ऑयल में इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ऐसे करके सारी कटोरी रेडी कर लेंगे। अब बस चाट को असेंबल कर लेंगे, जिसके लिए लेंगे बॉइल्ड आलू एंड काबुली चना, थोड़ा सा मसाला, इमली की चटनी और प्याज ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐड करेंगे मूंग, दही, हरी चटनी, खट्टी मीठी इमली की चटनी। झूठ नहीं बोलूंगी, मेहनत तो है, लेकिन खाकर आपको एकदम मजा आ जाएगा। तो डू ट्राई दिस एंड एंजॉय।